अभी हम आ गए हैं नीचे स्टीयरिंग ऑयल की तरफ। जब हमने स्टीयरिंग ऑयल चेक किया, बिल्कुल जाली तक खुश्क हुई पड़ी है। इसकी गेज आप चेक करें, जिस वजह से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था, जिस वजह से ये जो कि स्टीयरिंग पंप है वो ख़राब हो सकता है। आपने लाजमी इधर तक रखना है इसको फुल, ठीक है। अगर कोई लीकेज वगैरह है तो आप लाजमी इसकी लीकेज वगैरह को चेक करें, क्लियर करें, और वरना आप किसी बड़े नुकसान का सामना कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अभी हम इसके अंदर स्टीयरिंग ऑयल डाल देंगे, उसके बाद ये मसला हल हो जाएगा।